कानपुर में शास्त्री नगर निवासी संजय मिश्रा एक पालतू तोता रखे थे जो उड़ गया, जिसकी खोज करने के लिए उसके बैनर पोस्टर गली गली में लगवाए गए। इस मामले का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। यहाँ तक कि तोते के मालिक ने अपने तोते को तलाश कर लाने वालों को 10,000 का इनाम भी घोषित किया है। इनाम की लालच में कई लोग तोते लेकर संजय मिश्रा के पास पहुंचे। कई लोग अभी भी पहुंच चुके हैं, लेकिन असली तोता कोई भी नहीं ला सका है। मामला सोशल मीडिया पर आने पर काफी लोग उसे वायरल करने में लगे हुए हैं।